बारह सिंगे के सींग और पाव की कहानी एक बारह सिंगा था, एक बार वल तालाव के किनारे पानी पी रहा था, इतने में उसे पानी में अपना प्रतिविम दिखाए दिया, उसने मन ही मन सोचा, मेरे सींग कितने सुंदर हैं, किसी अन्य जानवर के सींग इतने सुंदर नही हैं इसके बाद उसकी नजर अपने पेरों पर पड़ी उसे बहुत दुख हुआ मेरे पेर कितने दुबले पतले और भध्दे हैं तभी उससे थोड़ी दूर पर बाग के धारने की आवाद सुनाई दी बारह सिंगा दरकर तेजी से भागने लगा उसने पीछे मुड कर देखा बाग उसका पीछा कर रहा था वोह और तेज गती से भागने लगा भागते भागते वह बाग से बहुत दूर निकल गया आगे एक घंभोर जंगल था वहां पहुँचकर उसे कुछ रहत मिली वोह धानी पूर्वक आगे बढ़ने लगा एक आएक उसके सींग एक पेल की डालियों में उलज गए बारह सिंगे ने अपने सींग चुराने की बहुत कोशिश की परवे नहीं निकले उसने सोचा ओह मैं अपने दुबले पतले और भधे पैरों को कोस रहा था पर उनी पैरों ने बाग से बचाने में मेरी मदद की मैंने अपने सुंदर सींगों की बहुत तारीफ की पर यही सींग अब मेरी मृत्यू का कारण बनने वाले हैं इतने में बाग दौरता हुआ आ पहुचा उसने बारह सिंगे को मार डाला शिक्षा सुंदरता से उप्योगिता अधिक पकून होती है धन्यवाद दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें